मैंने मंगाया है मैकेनिकल कीबोर्ड, और वो भी फुल। सारी कीज हैं इसमें भाई। 25 एंटी घोस्टिंग कीज है भाई इसके अंदर, मतलब आप एक साथ दबा दोगे ना तो भी आपका कीबोर्ड फेलियर नहीं होगा। ऐसे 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 करके दबा देंगे, अभी दिखाऊंगा आपको। प्राइसिंग एक इंटरेस्टिंग चीज है, लोग ऐसे लिख देते हैं ना कुछ भी उठा के, 3999, 3999 रुपए। मजाक चल रहा है कोई यार। और ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपको ओटीजी एक अडेप्टर दिख रहा होगा, ये रहा यूएसबी पोर्ट, इसमें लगाया इस तरह से। आर यू रेडी गाइस? अब निकल निकल। ये रहा भाई कीबोर्ड, इतना सेक्सी भाई साहब। लिटरली भाई इसका जो मुझे जो वेट है ना भाई, प्लास्टिक है, इतनी आसानी से देखो, ताकत लगा रहा हूं, ताकत लगा रहा हूं, फ्लेक्स नहीं हो रहा। अब मैं आपको सुनाने जा रहा हूं मुद्दे की चीज। माइक मेरे ये पास में है, आप मुझे फ्यूचर में देख रहे होगे, मैं बिल्कुल बूढ़ी बूढ़ी सी शक्ल मेरी, फिर भी मैं ये कीबोर्ड लेके बैठा हूँ। तो देखो ऐसा दिखूंगा मैं, फिर भी कीबोर्ड मेरे पास होगा। तो सब सोचो आपकी मतलब कितनी बड़ी चीज होगा यार, कि मतलब 50 मिलियन क्लिक्स तक आपका ये चलेगा कीबोर्ड। तो ये बटन दबाया लाइट वाला, ये ब्रीदिंग में चली जाएगी। ये है एक मोड, ये ऐसे रहेगी। अरे भाई अरे भाई अरे भाई अरे भाई, ये जगमगा गई। और देखो ये सी थ्रू है, तो आपकी कीज मिटेंगी नहीं कभी। तो इसके लाइट पास थ्रू होती है इसके, तो बहुत मज़ा सा आएगा। देखो क्या इंसेन लग रहा है भाई। और ये देखो ये अरे भाई क्या सही, इतना इतनी मतलब इसकी लाइटिंग जो है ना गाइज, बहुत फाड़ लग रही है, बहुत फाड़। आप देख सकते हो लाइटिंग। अरे भाई बटन दबाने हैं बस, वो अपने आप करेगा सारे काम। ये देखो ये क्या है यार, ये क्या है, ये क्या मजाक चल रहा है, ये क्या मजाक चल रहा है, क्या मजाक चल रहा है, ये क्या मजाक चल रहा है, ये क्या है, ये क्या है। इनकी लाइटिंग के इफेक्ट, ये प्रॉपर फुल में रहेगा। अगर इसको फंक्शन के साथ दबाता हूँ तो बंद हो जाएगी। भाई ये इसमें तो खेल लो, मैं तो कह रहा हूँ लाइट डीजे बना लो इसका। ये देखो क्या मस्त लग रहा है, देखो यार कीबोर्ड क्या सही लग रहा है, देखो मतलब क्या मजेदार लग रहा है। ओए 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 डोप यार।